हेलो गाइस, मैं हूँ साकिब और आज जो है एक्सपेरिमेंट बहुत ही धमाल का होने वाला है। तो क्या है मैं बताता हूँ। आज हम लोग वो चीज़ करने वाले हैं जो कि बचपन में क्या करते थे। वो क्या है कि हम 2 डब्बा लेंगे जो कि होना चाहिए, किसका पता है आप लोगों को? होना चाहिए एकदम से टीन वाली, मतलब कि ना कि प्लास्टिक वाली, टीन वाली डब्बा होना चाहिए। 2 डब्बा लेंगे और उसमें धागा बीच में बांध देंगे और फिर लगा कर करेंगे बातें, देखेंगे कि होता है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इसके लिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों मेरे पास इधर आजा, मेरे पास ये 2 डब्बे हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये एक डब्बा और ये दूसरी डब्बा। दोस्तों ये थोड़ा सा डब्बा में प्रॉब्लम हो चुकी है क्योंकि मिल नहीं रहा था, मैं पूरा खोज रहा था। ये गुल का डब्बा है जिसे मैं यूज़ करूँगा। ये टीन वाली आती है जैसे कि आप देख सकते हैं, और इसमें दोनों ढक्कन होनी चाहिए ज़रूर। ये जो इसका कवर है ये होना बहुत ही अनिवार्य है। ये हो गया। और मैंने लिया हूँ एक कांटी जिसके मदद से मैं इसके डब्बे में छेद करूँगा, और मैं ये धागा लिया हूँ, इस धागा का यूज करूँगा जैसे कि दिखा सकते हैं आप, काफ़ी मजबूत है। और ये लिया हूँ मैं हथौड़ी। तो चलिए दोस्तों मैं स्टार्ट करता हूँ छेद करना। तो सबसे पहले इसमें कर लेता हूँ, आ जाए। कांटी तो छोटी हो गई। दोस्तों होल हो चुका है जैसे कि आप देख सकते हैं, और इसमें भी कर लेता हूँ एक, इसमें भी होल हो चुका है। अब करने वाले क्या, अब सबसे पहले इस धागे को हम 2 या 3 या 4 बार रिपीट करके हम इसमें लगाएंगे। तो चलिए दोस्तों लगाना स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये धागा लेके जा रहा है वहाँ पे, इस धागा को मैं खोल रहा हूँ। ये जो वीडियो बन रही है बहुत ही धूप, अभी ये बाहर तकरीबन 12 बज रहे होंगे और मैं धूप में आकर बना रहा हूँ, इसलिए कि अगर शाम होते तो यहाँ पर बच्चा काफ़ी हो जाते तो वीडियो बनाने में काफ़ी परेशानियाँ उठानी पड़ती है। तो स्पीड में आओ, स्पीड में आओ, स्पीड में आओ। तो इसीलिए एक लाइक तो बनता है दोस्त, और जो भी नए हमारे चैनल पर तो वो सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखते पर सब्सक्राइब करते नहीं है, सब्सक्राइब कर लें ताकि और भी अच्छे नए वीडियो। दोस्तों बांध दिए। अब इसमें ये ढक्कन को लगा देते हैं ताकि ये पता ना चले। मेरा ये बन करके तैयार है। अब चलते हैं वो साइड, अब दिखा दें वो साइड चलना है मुझे। मैं उतना दूर और वहाँ पर वो है, ठीक है। तो चलता हूँ वो साइड बांधने के लिए। है ना दोस्तों,
वो चीज़ बनकर तैयार है जो कि मैं करने वाला था। अब बारी आती है टेस्टिंग की, आवाज़ आती है या नहीं। चलो दोस्तों, मैं टेस्टिंग करना स्टार्ट करता हूँ। तो सबसे पहले बिलाल दोस्त, अब हेलो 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 आती है? हेलो, आप तुम बोलो तो, बोलो। हाँ, आवाज़ आ रही है दोस्त, वो काम कर गया है। हाँ, गजब। क्या बिलाल, आपको आवाज़ आ रही है? जा रहा है ना? ओ गजब। चलिए दोस्तों, मैं उस साइड करके देखता हूँ कि आवाज़ आती है या नहीं। मैं इसे देता हूँ, चल पकड़ लो इधर। दोस्तों अब मैं आ चुका हूँ अदर साइड, और देखेंगे ये साइड में भी आता है या नहीं आता है। चलो बोलो प्रवीण। हाँ, वो आवाज़ आ रही है, एकदम गजब, एकदम गजब। मैं बोलता हूँ, हेलो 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 हेलो, वो आ रहा है आवाज़। दोस्तों ये जो मैंने बनाया, इसमें लगा 2 टीन के डब्बे और धागा और छेद करने के लिए हथौड़ी और मतलब कि कील। तो दोस्तों शायद कि ये एक्सपेरिमेंट मेरा एकदम सक्सेसफुल रहा, और आपको पता है कि इसी तरह का सक्सेसफुल वीडियो मैं लाते रहता हूँ। हर रोज़ मेरी वीडियो तकरीबन 8 बजे रात में अपलोड हो जाती है। तो शायद आपको अगर कुछ सीखना है और इस इंटरटेनमेंट एक्सपेरिमेंट का अगर मज़ा लेना है तो सब्सक्राइब वाले बटन को ज़रूर दबाएं। और जो भी अगर लगता है, अगर सस्पिशन है कि नहीं बज रहा है या हाँ बज रहा है, तो कमेंट में ज़रूर पूछें। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।